आज मैं बना रही हूँ खांसी सर्दी के लिए एक बेहतरीन सी चटनी। आधा चम्मच लेंगे और खांसी फर, तो जिसके लिए हमने ले लिया है अदरक। इसको अच्छे से धो के छील लिया है। ये हमने ले ली है कुछ काली मिर्च और लौंग। जितना हमें काली मिर्च लेना है उससे आधा हम लौंग ले लेंगे। लौंग हमको फूल वाला ही लेना है, बिना फूल वाला ना लें। तो ये हमने ले लिया है शहद, 2 चम्मच के करीब। अगर शहद आपके पास पुराना है तो वो वाला लीजिए, वो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और ये एक चुटकी नमक है, नमक सेंधा हुआ है। तो अभी हम लौंग और काली मिर्च को सेक लेंगे पैन में डाल के। चलते हैं गैस की तरफ। दोस्तों, इस तरीके से ज़रूर बनाइए और खाइए। बिना दवा के ही खांसी ठीक हो जाएगी। तो सेक लेंगे। वैसे भी हमारे बड़े बुजुर्गों ने कहा है, घर के जो मसाले हमारे होते हैं वो औषधि के बराबर होते हैं, फ़ायदा ज़रूर करते हैं, भले ही देर से असर करें। तो ये हमने चलाते हुए इसको सेक लिया है। रख देते हैं इसको ठंडा होने के लिए साइड में। ये अदरक का टुकड़ा इसी पैन में डाल के सेक लेंगे उलटते पलटते। पैन हमारा काफ़ी गर्म है। अदरक को हमने सेक लिया है। अब इसको घिस लेते हैं। किसी भी बारीक कद्दूकस से घिस ले। हमें जूस बनाना है अदरक का। सारी अदरक को इसी तरह घिस लेंगे। इस तरीके से ज़रूर बनाइए एक बार चटनी और खिलाइए बच्चों को, क्योंकि मौसम बहुत तेज़ी से बदल रहा है। सर्दी खांसी का सब काफ़ी घरों में चल रही है। जिस घर में देखो सर्दी खांसी। तो अदरक को हमने घिस लिया है। निचोड़ लेते हैं। कोई भी कपड़ा आप पतला सा ले लीजिए, इसी से निचोड़ लेंगे। ये हमारा जूस करीब 1 चम्मच बनके तैयार हो गया है। तो सारे जूस को हम ऐसे निचोड़ लेंगे घुमाते हुए। ये वाली अदरक जो बची है उसको फेंकेंगे नहीं, वो चाय में डाल के उसकी चाय बना लेंगे। तो बना लेते हैं अपनी चटनी खांसी के लिए। इसको भी कूट लेंगे खलबट्टे में। आप चाहे तो मिक्सी के जार में, लेकिन बहुत थोड़ा सा है इसलिए हमने खलबट्टे में ही डाल के कूट लिया है। ये देखिए कूट के तैयार है। तो बना लेते हैं चटनी। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। ये 1 चम्मच के करीब हमारा जूस है अदरक का। 1 चुटकी सेंधा नमक, 1 चम्मच ये ले लेंगे अपना मसाला काली मिर्च लौंग का। अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो इसका चौथाई भाग दें। बड़े के लिए तो 1 चम्मच इनफ रहेगा इतना। और 5-7 छोटे बच्चे के लिए दे रहे हैं तो उसे मत दीजिए, उसे डॉक्टर की सलाह पर ही दें। तो बना लेते हैं इसको, कर लेंगे अच्छे से मिक्स। बहुत बेहतरीन सी चटनी बनके तैयार हो गई है। दोस्तों, एक बार ज़रूर इस तरीके से बनाइए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए कि कैसी लगी है हमारी ये खांसी की होममेड रेमेडी। वैसे भी बड़े बुजुर्गों ने कहा है, घर के मसाले औषधि का भंडार होते हैं। तो ये दवा बनके तैयार हो गई है। इसको 1 चम्मच रात को खाना खाने के बाद लेना है। सुबह उठते ही चाय पीने से पहले 1 चम्मच,
1 चम्मच रात को। दोस्तों ज़रूर फ़ायदा करेगी, एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए और खाइए। हमको भी बहुत खांसी हो रखी है, मैंने अपने लिए बनाया है। बाय।